ये परिंदा अगर तुम्हें दिख जाए तो इसे धोखे से भी हाथ मत लगाना, वरना होगा कुछ नहीं, बस पूरी जिंदगी लाचारी में गुजरेगी। असल में यारो अल्लाह की इस खूबसूरत क्रिएशन का नाम है पिटोहुई, लेकिन यारो देखने में ये छोटा सा परिंदा जितना खूबसूरत है उतना ही हम इंसानों के लिए खतरनाक भी है। दरअसल ये पापा न्यू गिनी के जंगलों में पाए जाते हैं और ये परिंदा कीड़े मकोड़े खाकर अपना गुजारा करता है। यारो इस परिंदे की खासियत ये है कि इसके अंदर जहर मौजूद होता है जो इंसानों को मार तो नहीं सकता, मगर हाँ जिंदगी भर के लिए लाचार जरूर कर सकता है। असल में पिटोहुई के परों के अंदर एक ऐसा जहर होता है जो अगर इंसान को लग जाए तो उसकी बॉडी सुन्न हो सकती है और कुछ एक्सट्रीम लेवल के केसेस में इंसान हमेशा के लिए पैरालाइज भी हो सकता है। मिलते हैं, अस्सलाम वालेकुम।